हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं फिर से आप लोगों के लिए एक और वीडियो लेकर आ गया हूँ, जो कि आज हम सीखने वाले हैं एक 3773 बोर्ड का वायरिंग। हाँ तो फ्रेंड्स, ये हमारा जो बोर्ड है, ये हमारा 12012 से लेकर 24024 तक ये हमारा सप्लाई काम करता है इसमें। लेकिन हम आज साउंड टेस्ट करने वाले हैं 12012 का ट्रांसफार्मर से, क्योंकि मेरे पास 24024 का ट्रांसफार्मर नहीं है फ़िलहाल अभी। तो 12012 के ट्रांसफार्मर से चेक करते हैं। लेकिन बहुत ही अच्छा साउंड टेस्ट है इसका। हम एक बार चेक कर लिए हैं, देख लिए हैं, और फिर से मैं आप लोगों के लिए ये वीडियो बना दे रहा हूँ, ताकि आप लोग भी इस बोर्ड को साउंड टेस्ट देख लें। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए देखते हैं। हाँ तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम स्पीकर का कनेक्शन कर लेते हैं। स्पीकर का कनेक्शन मेरा ये वायर है, ये जो ग्रीन वाले हैं ना, ये मेरा फर्स्ट चैनल का है, और सेकंड चैनल का मेरा ये वाला है जो ग्रे कलर का है, ये सेकंड चैनल का है। दोनों का स्पीकर वायर का कनेक्शन कर दिए हैं पीछे से। और ये जो हमारा इनपुट के लिए ये वाला वायर है, ये वाला जो हमारा 3 गो वायर दिख रहा है, एक एल है, एक आर है, एक लेफ़्ट राइट और एक ग्राउंड है। 3 गो हमारा है। तो तीनों को हम कनेक्शन यहाँ से दे दिए हैं यहाँ पर। इसमें हम ये वाला कोड लगाने वाले हैं पीछे तरफ। तो चलिए इस कोड को लगा लेते हैं पहले। कोड मेरा लग गया। अब आगे देखते हैं। ये हम कोड में अब हम सप्लाई देते हैं। अब इस बोर्ड को हम सप्लाई दे दिए हैं। अभी हम कहीं इंडिकेटर नहीं लगाए हैं, लेकिन इस बोर्ड में सप्लाई आ चुका है। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हम स्पीकर का वायर यहाँ पे जोड़े हैं। ये देखिए, ये पीला वाला है। ये लाल वाला और ये काला वाला, दोनों स्पीकर का वायर है। तो चलिए फ्रेंड्स, स्पीकर का वायर तो जोड़ दिए हैं। अब साउंड टेस्ट करते हैं। थैंक यू फ्रेंड, मेरे वीडियो को देखने के लिए। जहाँ तक हो सके वहाँ तक हमें सपोर्ट करें। धन्यवाद।